वज्रधारी इंद्र, सुदर्शनधारी भगवान विष्णु और संघार के स्वामी त्रिशूलधारी कैलाशपति, तुमसे जालंधर जीत गया। तुम्हारी इस हार का उत्सव मनाने को ये सिंगार ही उचित है। देवी, महादेवी। देवो, बस ओढ़ लो ये चुनरियां और पहन लो हाथ में चूड़ियां। महादेवी, कुमकुम और काजल ले आना तो आप भूल ही गईं। नारायण नारायण। महामुनि। महामुनि सच कह रहे हैं भगवान। जालंधर कैलाश के इन शिखरों तक रथ लेके आवे और देवलोक देखा करें। कैलाशपति के तीसरे लोचन की अग्नि ज्वाला को क्या जालंधर के भय के बरसते बादलों ने बुझा दिया है? उपहास न करो देवी, ये तो देवता हैं। अब इन्हें जो क्रोध चढ़ गया ना, तो अभी त्रिशूल और सुदर्शन संभाल के जालंधर का वध करके उसका मस्तक आपके चरणों में रख देंगे। ये देवर्षि, अपनी ये व्यंग भरी वाणी रहने भी दें। जगत की स्त्रियों के सतीत्व की रक्षा के लिए स्वयं ही कोई उपाय करूंगा। प्रभु, आप उल्टे पांव कहाँ जा रहे हो? क्यों, कोई भक्त की मदद के वास्ते जा रहे हो? देवों का दुख हरने को एक भक्त की आंख में आंसुओं का सागर भर जा रहा हूं, और उस भक्त की आंख के आंसू में से जगत कल्याण की ज्योत प्रकटेगी। कह दे जाके उस भांग धतुरे के नशे में डूबे शंकर से कि जालंधर युद्ध को जब चाहे तैयार है। तो क्या यही है जालंधर का राज दरबार, कि जिस दरबार से आज तक कोई याचक खाली हाथ नहीं लौटा? हां, यही है जालंधर का राज दरबार। मांगो। मेरी मांग बहुत बड़ी है सम्राट। तनिक विचार करके ही मांगने को कहो। मांग मांग के क्या मांगोगे? धन दौलत, हीरा मोती माणिक और मेरा ये राजपाट? मांगो, मांग लो। किंतु पहले ये वचन तो सम्राट, कि ब्राह्मण को मुंह मांगा दान मिलेगा। शंखचूड़ जालंधर वचनबद्ध है, मांगा हुआ दान मिलेगा। ब्रह्मा के आशीर्वाद रूप तुम्हारे इस कवच की आशा लेकर आया हूं। कवच? कवच का दान? वचन दे के विचार करते हो महाराज? अरे कह दो कि तुम्हारा वचन मिथ्या हुआ। इतना याद रखना जालंधर, तेरे आंगन से कोई भी ब्राह्मण भिक्षा लिए बिना निराश होकर चला गया तो इस कवच में से मेरे वरदान की शक्ति का नाश होगा। तुम रुक जाओ याचक, तुम रुक जाओ। लो महाराज, आपका मुंह मांगा दान। मैं जानता हूं तुम याचक नहीं, पर जालंधर के दरबार में एक याचक बनकर आए हो। इसी वास्ते मैं तुम्हें यह कवच सौंपता हूं। पर इतना याद रखना कि जालंधर की जीत इस कवच में नहीं, पर उसकी तलवार की धार पर लिखी हुई है। धन्य सम्राट जालंधर, धन्य। जालंधर से मेरा आज का युद्ध आखिरी युद्ध है। भगवान, मेरे स्वामी की रक्षा करना।
जगत के तारनहार, मेरे भाग्य और सौभाग्य के तुम ही एक आधार हो। भगवान जालंधर की जय, भगवान जालंधर की जय। महारानी जी, महारानी जी, महाराज जालंधर युद्ध जीत के आ गए हैं। क्या वो आ गए? स्वामी, स्वामी, नाथ, नाथ। ये विजय माला मेरे पतिव्रत धर्म की प्रतीक है। वृंदा की आंखों में आज हर्ष और आनंद के आंसू के मोती टपकते हैं। सुन लो नाथ, इन आंखों में वियोग की वेदना की बादल न बरसे। वृंदा, कलंकिनी, नारी जाति के चरित्र पर तू कलंक का काला दाग है। कौन कौन है तुम मायावी? पति और पत्नी के पवित्र में तूने लाज मर्यादा का बंधन तोड़कर अपनी मलिन दृष्टि से पवित्र किया। पति? कौन तेरा पति? ये कालिया कपटी जिसके बाहुपाश में विषय वासना की आग में तू नारी के सतीत्व को सुलगा चुकी है। कहो कहो स्वामीनाथ कि ये सत्य नहीं। मेरे सतीत्व पर कलंक का काला छींटा उड़ाने वाले से। अरे कुछ तो बोलो, मुंह तो खोलो। पाप करके दम के पर्दे में ढकने वाली घोर पापिन, ऐसा अधम कृत्य तो वारांगना भी न करें। तूने अपने हाथों ही मेरा मस्तक कटवाया। कैसे चुपती है ये बोल? कौन सच्चा कौन झूठा? पाप के बोझ से जिसका मस्तक झुक गया है, अधर्म के आचरण से जिसकी काया कांपती है, तू अपने इस प्रेमी से पूछ ले, सच और झूठ परखा जाएगा। दुहाई है तुझे तेरे धर्म की, आन है तुझे यतियों के योग की, गंध है तुझे सतियों के सुहाग की। मूल स्वरूप में तू आ जा, नहीं तो जला के भस्म कर डालूंगी। भगवान, आप द्रौपदी को चीर पहनाने वाले, गीता गाने वाले, धर्म के रखवाले, सत्य के लिए सुदर्शन धारण करने वाले आप। नहीं, मेरी बुद्धि नहीं मानती और हृदय भी नहीं मानता। मेरी आंखों की ज्योति मुझे धोखा तो नहीं दे रही? नहीं, तुम ही हो वो हो जिसके चरणों में पल्लू फैला के मैंने सुहाग की भीख मांगी थी। वही भक्त वत्सल, आज उसने मेरे पल्लू को खींचा है। संसार की कोई नारी अब से नारायण के नाम पर विश्वास नहीं करेगी। तुम्हारी मूर्ति की ओर से सभी सतियां मुंह मोड़ लेंगी। पाषाणी प्रतिमा की तरह पूजे जाते प्रभु, मेरा तुम्हें श्राप है, पाषाण के बन जाओ। अरे ये क्या हुआ? मेरा तो सर्वस्व ही लुट गया। मेरा सतीत्व, सुहाग। अब जीवित रह के जगत को क्या मुंह दिखाऊं, क्या मुंह दिखाऊं? वृंदा, देवों की दृष्टि में तो उतनी ही पवित्र है जितनी माता धरती। देवियों में दुर्गा, अंबा, जगदम्बा। महादेवी, ऐसे सुहाने शब्दों से मेरी लुटी हुई लाज और रात बना हुआ सुहाग सिंदूर अब फिर नहीं मिलेगा। सती वृंदा, विधि का लेख मिथ्या नहीं होता। काल की पोथी में ये तो निर्मित हो ही चुका था। महादेवी, ऐसे ही लेख आपके भाग्य में लिखा गया होता तो काल
की पोथी में ऐसा ही घोर कलंक आपके माथे लगा होता तो पत्थर हृदय के आपके इन प्रभु ने मेरी भांति आपसे छल करके सताया होता तो जवाब तो दो जगदम्बा, जवाब तो दो। क्रोध को शांत करो देवी, अपने शाप को वापस ले लो। जगत मात्र का जीवन रुका हुआ है, उस पर दया करो देवी। जगत के पालनहार को फिर से गति में करो सती। वाह ब्रह्म स्वरूप वाह, उस समय आप कहाँ थे? आपकी आंखों पर ऐसे कौन से पाप का पर्दा पड़ गया था कि जब आपके जगत के पालनहार ने मेरे सतीत्व का नाश किया, मेरी लाज मर्यादा में अधर्म की आग की ज्वाला को भड़काया। क्षमा क्षमा करो वृंदा। मेरा अपराध इतना ही है माता पार्वती कि पति की भक्ति ही मेरी पूजा थी, सतीत्व ही मेरा श्रृंगार था, और इसी को जो देवता अपराध गिनते हो तो स्पष्ट है कि देवता दयालु नहीं पर दुष्ट है, पवित्र नहीं पापी है। जिस धरती की छाती पर मेरा सुहाग लूटा गया है, सतीत्व लूटा गया है, उस धरती को जलाकर भस्म कर डालो। विनाश, सर्वनाश, प्रलय। स्वामी, नाथ, स्वामी, स्वामी। भाभी, भाभी अपने साकी में भीख मांगती हूँ। भाभी, इस आंगन की मैं बेटी, इच्छित वर मांगना ये मेरा अधिकार है, जिसकी पूर्ति करना मैके का धर्म। अनंत है भाभी, मैके से लड़की सुहागन होकर ससुराल जाती है, विधवा नहीं। या तो चक्की जीवन को जीवन से भरो और नहीं तो शाप से अब मेरे ये प्राण हर लो। अनंत बहन, मैके से लड़की आंसू छलकाते वापस लौट जाए तो इस आंगन में चिड़िया दाना ना खाए। तुम्हारे भाई स्वर्ग से धार गए, पर उनके अर्धांगिनी के इस अभागन के शरीर में अभी भी प्राण बाकी है। तुम्हारी भाभी तुम्हारे आंचल में सुहाग का दान भरती है। भाभी, जागो जग के आधार, जागो। वृंदा तुम्हें जीवन दान देती है। नारायण नारायण। वृंदा, मुझे माफ कर। जालंधर के विनाश का एक ही उपाय तो था, धर्म की रक्षा के लिए मुझे अधर्म का आचरण करना पड़ा। मानव हो के दानव, सबको उसके अपराध का दंड मिलना ही चाहिए। इस अपराध का साक्षी रूप निरंतर ये पत्थर स्वरूप शालिग्राम इसका प्रमाण बनेंगे। स्वामी, चिता की आग में तुम्हारे साथ में सती होने की मैं आज्ञा मांगती हूँ। हे अग्निदेव, मेरे सतीत्व के प्रमाण निमित्त प्रकट हो, प्रकट हो, प्रकट हो। तुलसी, तेरी पत्ती के बिना मेरी पूजा अधूरी रहेगी। शालिग्राम स्वरूप तेरा और मेरा ब्याह होगा, किंतु सदा तू कुंवारी रहेगी।